मोदी जी तुमने नोटबंदी करी, हमने सहन कर लियो। तुमने गैस बंदी करी, हमने सहन कर लियो। तुमने सोना बंदी करी, हमने सहन कर लियो। तुमने डीजल पेट्रोल के दाम बढ़ा दिए, हमने सहन कर लियो। तुमने सब्जी भी महंगी कर दी, हमने सहन कर लियो। पर अब बात हमारी चाय पे आ रही है और हमारी चाय की मिठास कम होती जा रही है। अब सहन नहीं होएगा। अब सहन नहीं होएगा बिल्कुल भी। अब तो हम भी प्रदर्शन करेंगे। बता रही हूँ मैं। बहुत होगा। बताओ, इतनी महंगी चीनी कर दी है। इतनी महंगी हो रहा है कोई।